Today we'll talk about the monoploid and polyploid. What is monoploid and polyploid? Monoploid is a condition in which a cell or an organism is having a single set of chromosomes. Monoploid जो है इसमें एक organism या cell में एक single set of chromosome होता है. It's monoploid. So we can say that the cell or an organism having a single set of chromosomes इसमें एक cell में होता है या organism में होता है single set of chromosomes. So we can say that a monoploid is a condition in which an organism or a cell is having a single set of chromosomes. इस monoploid condition को हम represent करते हैं 1x से. It is represented by 1x. For example, we have in case of honeybees, जो males होते हैं वो monoploid होते हैं. Male bees, these are monoploid. These are monoploid. इसमें basic chromosome number that is 16. तो हम monoploid condition किस तरह represent करते हैं? We write 1x is equal to 16. That is, this is a monoploid. As well as इसमें जो female bees होते हैं, female bees वो diploid होते हैं. Diploid. So we can say that कि monoploid वो condition है जहां पर हम एक organism और cell में एक single set of chromosome देखते हैं. इस monoploid condition को हम represent करते हैं 1x. Actually जो basic chromosome number होता है, in case of monoploid condition, basic chromosome number is always multiplied by 1. Basic chromosome number, for example x, इसको हम always multiply करते हैं 1 से. In case of ये monoploid condition बन जाती है. So we can say that in case of monoploid, an organism has having a single set of chromosomes, और इसको हम represent करते हैं 1x. अगर हम basic chromosome number को represent करेंगे x से, तो in monoploid condition हम हमेशा represent करते हैं 1x. For example, honeybees जो है, male honeybees वो monoploid है, इनमें basic chromosome number है 16, तो 1x is equal to 16, ये condition है monoploid. जो male honeybees जो है, they are produced by parthenogenesis. जो male bees जो है, they are produced by parthenogenesis. These male honeybees are produced by parthenogenesis. Parthenogenesis वो process है जिसमें एक entire organism regenerate हो जाता है from a single and reduced from a single egg cell. We can say that a parthenogenesis is a condition in which an entire organism is regenerated from single egg cell, ये haploid होते हैं, without fertilization. So we can say that, इसलिए जो male honeybee जो है, वो monoploid है, क्योंकि वो regenerate हो जाते हैं from the egg cell, without the fertilization, without union with the male gamete. This was in case of maize. अगर हम बात करेंगे maize की, इसमें basic chromosome number जो है that is 10. तो monoploid condition है 1x is equal to 10. ये है monoploid condition. monoploid
So in case of a monoploid, we have single set of क्रोमोसोम. एन ऑर्गेनिज्म और अ सेल इज हैविंग अ सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम्स. इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं 1x से. एंड अगर बेसिक क्रोमोसोम नंबर है x, तो x ऑलवेज मल्टीप्लाइड बाई 1. जो मेल हॉनी बीज दे आर मोनोप्लाइड, उनमें बेसिक क्रोमोसोम नंबर है 16, तो 1x इज इक्वल टू 16, इज मोनोप्लाइड. कंसीडर दीज मेल हॉनी बीज आर प्रोड्यूस्ड बाई पार्थेनोजेनेसिस. पार्थेनोजेनेसिस वो प्रोसेस है जिसमें एक इंडिविजुअल जो एक ऑर्गेनिज्म रिजनरेट हो जाता है फ्रॉम द सिंगल एग सेल विथाउट फर्टिलाइजेशन. दैट मीन्स कि ये हैप्लॉइड कंडीशन, हैप्लॉइड एग सेल से ही रिजनरेट हो जाता है विथाउट द फर्टिलाइजेशन और विथाउट द यूनियन विद द मेल गैमेट. देन इन केस ऑफ मेल मेज क्या अगर हम बात करेंगे, तो उसमें बेसिक क्रोमोसोम नंबर एक्स जो है 10 है, तो मोनोप्लाइड कंडीशन 1x इज इक्वल टू 10 वो है मोनोप्लाइड. दिस वॉज वॉट इज मोनोप्लाइड. देन वी हैव अनदर दैट इज पॉलीप्लाइड. वॉट इज पॉलीप्लाइड? पॉलीप्लाइड ये वो कंडीशन है जहां पर एक ऑर्गेनिज्म और सेल इज हैविंग मोर देन टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स. वी कैन से दैट an organism or cell having more than two sets of chromosomes. जो polyploid condition वो है, वो condition है जहां पर एक organism जो है या सेल में मोर देन टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स हम पाते हैं. दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज पॉलीप्लॉइड कंडीशन. और पॉलीप्लॉइड कंडीशन जो है इट इज फ्रीक्वेंट इन केस ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स में. हम ये कॉमन होता है फ्लावरिंग प्लांट्स. सो पॉलीप्लॉइड इज कॉमन इन फ्लावरिंग प्लांट्स. और ये इट इज निग्लिजिबल इन केस ऑफ एनिमल्स. एनिमल्स में पॉलीप्लॉइड हम नहीं देखते हैं. नाउ पॉलीप्लॉइडी जो है हम इसको डिफाइन करते हैं अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेट्स इन द न्यूक्लियस. फॉर एग्जाम्पल वी हैव कंडीशन ट्रिप्लॉइड. सो पॉलीप्लॉइड इज डिफाइनड अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेट्स इन द न्यूक्लियस. एक न्यूक्लियस में कितने क्रोमोसोम सेट्स है उसी हिसाब से हम पॉलीप्लॉइडी को डिफाइन करते हैं. For example, we have triploid, we have tetraploid, we have pentaploid, and we have hexaploid. Triploid jo hai isme we have three chromosome sets in the nucleus, three chromosome sets इन न्यूक्लियस. तो 3x बनता है यहां पर. टेट्राप्लॉइड वी हैव फोर क्रोमोसोम सेट्स इन द न्यूक्लियस, दैट मीन्स ये 4x बनता है. वी हैव पेंटाप्लॉइड 5 क्रोमोसोम सेट्स इन द न्यूक्लियस, इट बिकम्स 5x. एंड हेक्साप्लॉइड वी हैव 6 क्रोमोसोम सेट्स इन द न्यूक्लियस, इट बिकम्स हेक्साप्लॉइड 6x. सो वी कैन से दैट पॉलीप्लॉइडी जो है एक कंडीशन है जहां पर एक ऑर्गेनिज्म और सेल में मोर देन टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं. और पॉलीप्लॉइडी जो है कॉमन है फ्लावरिंग प्लांट्स में. एंड दिस पॉलीप्लॉइडी इज डिफाइनड अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेट्स इन द न्यूक्लियस. क्रोमोसोम सेट्स कितने न्यूक्लियस में होंगे उसी हिसाब से पॉलीप्लॉइडी को डिफाइन किया जाता है. फॉर एग्जाम्पल वी हैव ट्रिप्लॉइड. जब तीन क्रोमोसोम सेट्स होंगे न्यूक्लियस में, हम इसको ट्रिप्लॉइड बोलेंगे. अगर 4 क्रोमोसोम सेट्स होंगे तो हम इसको टेट्राप्लॉइड बोलते हैं. और अगर 5 क्रोमोसोम सेट्स होंगे न्यूक्लियस में, इसको पेंटाप्लॉइड बोलते हैं. और हेक्साप्लॉइड जो है, फॉर एग्जांपल वीट, उसमें 6 क्रोमोसोम सेट्स होते हैं न्यूक्लियस में. अब मसला जो है कि ये जो दिस वाज रिगार्डिंग द व्हाट आर ट्रिप्लॉइड, टेट्राप्लॉइड, हेक्साप्लॉइड. अब इसमें जो ट्रिप्लॉइड्स होते हैं,
ट्रिप्लॉइड्स एंड पेंटाप्लॉइड्स जो होते हैं, दैट मीन्स जिनमें ऑड नंबर ऑफ पॉलीप्लॉइड विथ ऑड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, इनमें ऑड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, दैट मीन्स इसमें ट्रिप्लॉइड में 3x थ्री सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, पेंटाप्लॉइड में 5x, जो पॉलीप्लॉइड्स विथ ऑड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, फॉर एग्जांपल ट्रिप्लॉइड्स एंड पेंटाप्लॉइड्स जिनमें ऑड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, वो सेक्चुअली स्टराइल होते हैं, दे आर सेक्चुअली स्टराइल। सेक्चुअली क्यों स्टराइल होते हैं? क्योंकि उनके जो ऑड क्रोमोसोम्स होते हैं, दे डू नॉट फॉर्म साइनेप्स आर पेयरिंग ड्यूरिंग द मियोसिस, बिकॉज इसका रीजन यह है कि बिकॉज ऑड क्रोमोसोम्स डू नॉट फॉर्म साइनेप्सिस या पेयरिंग ड्यूरिंग मियोसिस, दैट इज वाई दे आर सेक्चुअली स्ट्राइल। और फॉर एग्जाम्पल वी हैव एग्जाम्पल्स ऑफ ट्रिप्लॉइड्स या पेंटाप्लॉइड्स, और ये जो वेजिटेटिवली, इनको फिर वेजिटेटिवली हम प्रोपिगेट करते हैं, जो ट्रिप्लॉइड्स होते हैं पेंटाप्लॉइड्स जो होते हैं, इनको हम दे आर प्रोपिगेटेड वेजिटेटिवली, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन इनमें की जाती है, ताकि मल्टीप्लीकेशन के लिए वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, these triploids and pentaploids, they are propagated vegetatively, because they do not have seeds, इनमें no seeds, इनमें seeds नहीं होते। For example हम बात करेंगे banana की, ये with the polyploid with odd number of chromosomes, इसी तरह पाइन एप्पल, तो बनाना जो है इसमें भी ऑड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स है, पाइन एप्पल इसमें भी ऑड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स है, जिसकी वजह से इनमें सेक्सुअली स्टराइल होते हैं, और इनको हम वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की मदद से मल्टीप्लाई करते हैं, प्रोपोगेट करते हैं। वेल एज इन केस ऑफ एनिमल्स जो है, इन केस ऑफ एनिमल्स में पॉलीप्लॉइडी जो है एब्सेंट है अमंग द एनिमल्स, बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट पॉलीप्लॉइडी की वजह से, फॉर एग्जाम्पल वी हैव जो एनिमल्स जो है वो सेक्चुअली स्टराइल भी हो सकते हैं, और इसकी वजह से जो स्पीशीज जो है वो डिसअपीयर भी हो सकती है, स्पीशीज डिसअपीयर हो सकते हैं। इसीलिए पॉलीप्लॉइडी जो है इट इज फाउंड इन केस ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, वेल इन केस ऑफ एनिमल्स देयर इज अ सॉर्ट ऑफ मैकेनिज्म ऑफ सेक्स डिटर्मिनेशन, एंड दिस प्रिवेंट्स द पॉलीप्लॉइडी इन केस ऑफ एनिमल्स। और एनिमल्स में पॉलीप्लॉइडी की वजह से जो रेस है या स्पीशीज है वो डिसअपीयर भी हो सकती है, इसीलिए पॉलीप्लॉइडी जो है दैट इज एब्सेंट इन केस ऑफ एनिमल्स। और इस पॉलीप्लॉइडी की वजह से अनबैलेंस्ड क्रोमोसोम्स बनते हैं इन गैमेट्स। दिस वॉज रिगार्डिंग द, अब ये पॉलीप्लॉइडी अराइज किस तरह होती है? What are the cause of polyploidy? अगर हम देखेंगे दिस polyploidy जो है, it can occur in nature. Nature में polyploidy arise हो सकती है because of the non-disjunction of the chromosomes during anaphase,
नॉन डिस जंक्शन ऑफ क्रोमोसोम्स ड्यूरिंग एनाफेज. दैट मीन्स द इन नेचर द पॉलीप्लॉइडी कैन अराइज ड्यू टू द फेलियर ऑफ द क्रोमोसोम्स टू सेपरेट ड्यूरिंग द एनाफेज. जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो सेपरेट नहीं कर पाते हैं ड्यूरिंग द एनाफेज. एज अ रिजल्ट ऑफ दैट कि जो क्रोमोसोम नंबर जो है वो अनबैलेंस्ड बन जाता है. क्रोमोसोम एक ही सेल में चले जाते हैं, एक ही गैमेट में चले जाते हैं. तो ये एक कारण बन जाता है पॉलीप्लॉइडी का. दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज नॉन डिजंक्शन ऑफ क्रोमोसोम्स ड्यूरिंग एनाफेज. और दूसरा इसका रीजन ये है कि नॉन फॉर्मेशन ऑफ स्पिंडल अपैरेटस, नॉन फॉर्मेशन ऑफ स्पिंडल अपैरेटस ड्यूरिंग नॉन फॉर्मेशन, ड्यू टू द नॉन फॉर्मेशन ऑफ द स्पिंडल अपैरेटस, तो उसकी वजह से भी पॉलीप्लॉइडी अराइज हो सकते हैं. वेल एज आर्टिफिशियली जो है पॉलीप्लॉइडी कैन बी इंड्यूस्ड बाय मीन्स ऑफ आर्टिफिशियली पॉलीप्लॉइडी कैन बी इंड्यूस्ड बाय मीन्स ऑफ केमिकल्स लाइक कोल्चिसिन एंड ग्रैनोसिन. सो नेचर में पॉलीप्लॉइडी अराइज कैसे हो जाती है? नेचर में पॉलीप्लॉइडी अराइज ड्यू टू द फेलियर ऑफ क्रोमोसोम्स टू सेपरेट ड्यूरिंग द एनाफेज. जो क्रोमोसोम्स सेपरेट नहीं होते हैं ड्यूरिंग द एनाफेज में, तो उसको हम नॉन डिजंक्शन ऑफ क्रोमोसोम्स बोलते हैं, नॉन सेपरेशन ऑफ क्रोमोसोम्स बोलते हैं. तो ये एक रीजन बन जाता है. दिस बिकम्स ए रीजन फॉर द पॉलीप्लॉइडी. दूसरा ये कारण भी हो सकता है कि स्पिंडल अपैरेटस नहीं बनते हैं, क्योंकि स्पिंडल अपैरेटस जो है वो क्रोमोसोम्स को अलहदा करने में मदद करते हैं. अब स्पिंडल अपैरेटस ही नहीं बन गए, क्रोमोसोम भी सेपरेट नहीं हुए, और आर्टिफिशियली हम पॉलीप्लॉइडी को इंड्यूस कर सकते हैं बाय मीन्स ऑफ केमिकल्स लाइक कोल्चिसिन या ग्रैनोसिन. अब ये टर्म, देयर इज अनदर इंपॉर्टेंट, ये टर्म पॉलीप्लॉइडी इट वॉज फर्स्ट यूज्ड बाय स्ट्रासबर्गर. जो टर्म पॉलीप्लॉइडी जो है इट वॉज फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड बाय स्ट्रासबर्गर. बर्गर द टर्म पॉलीप्लॉइडी वॉज फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड बाय स्ट्रासबर्गर. अगर हम बात करेंगे ट्रिप्लॉइडिस की एंड टेट्राप्लॉइडिस की, ये किस तरह अराइज हो जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है ट्रिप्लॉइडिस और टेट्राप्लॉइडिस. अगर हम ट्रिप्लॉइडिस की बात करेंगे, ट्रिप्लॉइडिस जो है उनमें थ्री क्रोमोसोम सेट्स होते हैं, थ्री एक्स, थ्री सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं इनमें ट्रिप्लॉइडिस में. तो दे आर प्रोड्यूस्ड बाय द यूनियन ऑफ, प्रोड्यूस्ड बाय द यूनियन ऑफ, बाय द यूनियन ऑफ फीमेल, we can say that X cell with the diploid male gamete. So n plus 2n is equal to 3n. So yahan par, या कभी कभार ये भी हो सकता है जो फीमेल गैमेट है, दिस फीमेल गैमेट ये डिप्लॉयड है और इसका फ्यूजन होता है मेल गैमेट के साथ. मेल गैमेट वो हैप्लॉयड है और यहाँ पर 3n कंडीशन डेवलप हो गई, जिसको हम ट्रिप्लॉयड. फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल है एंडोस्पर्म, एक ट्रिप्लॉयड टिश्यू है. सो वी कैन से दैट ये ट्रिप्लॉइडिस में थ्री सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं. अब ये किस तरह बनते हैं? इसमें एक गैमेट जो है
वो डिप्लॉयड होता है और दूसरा गेमीट जो है हैप्लॉयड होता है। मेल गेमीट हैप्लॉयड हो सकता है या फीमेल गेमीट हैप्लॉयड हो सकता है। यहाँ पर हमने फीमेल गेमीट हैप्लॉयड दिखाया, यहाँ पर हमने फीमेल गेमीट डिप्लॉयड दिखाया। दैट मीन्स इसमें एक गेमीट हैप्लॉयड होता है, दूसरा गेमीट डिप्लॉयड होता है। तो दिस कंडीशन इज नोन एज ट्रिप्लॉयड्स। अब है टेट्राप्लॉयड्स। टेट्राप्लॉयड्स टेट्राप्लॉयड्स में फोर सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। दे हैव फोर सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स इन द न्यूक्लियस। टेट्राप्लॉयड्स अब टेट्राप्लॉयड्स अराइज हो जाते हैं बाय द यूनियन ऑफ डिप्लॉयड गेमीट्स। अब इसमें एग सेल भी डिप्लॉयड है और एग सेल भी इसमें डिप्लॉयड है और मेल गेमीट भी इसमें डिप्लॉयड है। फीमेल गेमीट भी डिप्लॉयड है और मेल गेमीट भी डिप्लॉयड है। सो कंडीशन जो है दैट इज 4N, इसको हम इसको हम टेट्राप्लॉयड कंडीशन बोलेंगे। टेट्राप्लॉयड कंडीशन में एन इंडिविजुअल अराइज हो जाता है जब देयर इज अ फ्यूजन ऑफ डिप्लॉयड गेमीट्स। इसमें मेल गेमीट जो है डिप्लॉयड है, फीमेल गेमीट डिप्लॉयड है, तो ये जब फ्यूज करेंगे तो एक टेट्राप्लॉयड इंडिविजुअल अराइज हो सकता है। अब सोमेटिक बॉडी सेल्स में, इन केस ऑफ बॉडी सेल्स, ये टेट्राप्लॉयड कंडीशन अराइज हो सकती है बाय मीन्स ऑफ सोमेटिक डबलिंग ऑफ क्रोमोसोम नंबर। सोमेटिक डबलिंग ऑफ क्रोमोसोम नंबर फॉर एग्जाम्पल एक सेल जो है इसमें फॉर एग्जाम्पल वी कैन से दैट इसमें आप मानो एट क्रोमोसोम्स है। अब ये एट क्रोमोसोम्स है, इनमें जो सोमेटिक डेवलपिंग हो जाएंगी तो ये 16 क्रोमोसोम्स बनेंगे। तो ये कंडीशन जो है टेट्राप्लॉयड कंडीशन जो है दैट अराइजेज बिकॉज ऑफ द सोमेटिक डबलिंग ऑफ क्रोमोसोम नंबर। अब ये डिप्लॉयड सेल है, और ये टेट्राप्लॉयड सेल क्योंकि इनमें जो अगर हैप्लॉयड कंडीशन हम देखेंगे तो यहां पर फोर क्रोमोसोम्स, फिर डिप्लॉयड एट बनाते हैं, 8, 16, दैट इज टेट्राप्लॉयड कंडीशन। सो वी कैन से दैट के जो बॉडी सेल्स जो है उनमें टेट्राप्लॉयड कंडीशन कैसे अराइज हो सकती है बाय द सोमेटिक डबलिंग ऑफ द क्रोमोसोम नंबर। सोमेटिक सेल्स में क्रोमोसोम नंबर डबल हो जाता है तो ये टेट्राप्लॉयड कंडीशन बना सकते हैं। सो वी हैव डिस्कस्ड रिगार्डिंग द मोनोप्लॉयडी एंड पॉलीप्लॉयडी। मोनोप्लॉयडी जो है, हमने आपको बोला कि मोनोप्लॉयडी वो कंडीशन है जहां पर एक सेल या ऑर्गेनिज्म जो है उसमें एक सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं 1x से। बेसिक क्रोमोसोम नंबर एक्स होगा, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 1 से तो दैट बिकम्स मोनोप्लॉयड। फिर एग्जाम्पल है मेज है मोनोप्लॉयड 10, अगर हम लिखेंगे मेज उसमें बेसिक क्रोमोसोम 10 है, सो 1x इज इक्वल टू मोनोप्लॉयड। अगर हॉनी बीज जो है मोनोप्लॉयड है, वो अराइज हो जाते हैं फ्रॉम द सिंगल एक्स सेल विथआउट फर्टिलाइजेशन द्वारा मोनोप्लॉयड। पॉलीप्लॉयडी जो है जहां पर हम मोर देन टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स, पॉलीप्लॉयडी इज अ कंडीशन वायर वी फाइंड मोर देन टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स। ये कॉमन होता है पॉलीप्लॉयडी, इट इज कॉमन इन केस ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स। और वी कैन डिफाइन द पॉलीप्लॉयडी अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ द
chromosome sets in the nucleus. We have triploidies, tetraploidies, pentaploidies, hexaploidies. Three sets of chromosomes होंगे तो triploid. Four sets of chromosomes होंगे तो tetraploid. Five sets of chromosomes होंगे तो pentaploid. अब ये इसमें जो triploids है और pentaploids जिनमें odd number of chromosomes होता है तो ये sexually sterile होते हैं क्योंकि इनके जो odd number of chromosomes होते हैं they do not form the synapses are pairing during the meiosis. That is why they are sexually sterile. और ये plant जो है propagate किए जाते हैं फिर by means of vegetative propagation multiply किए जाते हैं. For example, इसमें example है हमें this we have example of pineapple, we have example of banana. Then we have cause क्या है polyploidy की. Polyploidy किस तरह arise हो जाती है. Polyploidy जो है in nature polyploidy arises by the failure of chromosomes to separate during the anaphase. अब ये इस failure of chromosomes to separate during anaphase उसको हम non-disjunction बोलते हैं. Non-disjunction of chromosomes ये एक reason है. दूसरा कारण है कि स्पिंडल apparatus नहीं बन पा रहे हैं जिसकी वजह से polyploidy arise हो सकती है. आर्टिफिशियली भी हम पॉलीप्लाइडी को इंड्यूस कर सकते हैं बाई मीन्स ऑफ केमिकल्स लाइक कॉल्चिसिन है या ग्रेनोसिन है. और फिर हमने आपको बोला कि ट्रिप्लॉइड्स और टेट्राप्लॉइड्स हम किस तरह अराइज कर सकते हैं. जब एक गेमीट हैप्लॉइड होगा दूसरा गेमीट डिप्लॉइड होगा तो जब फ्यूजन होगा तो ट्रिप्लॉइड जो है इंडिविजुअल्स अराइज हो सकते हैं या ट्रिप्लॉइड टिश्यूज अराइज हो सकते हैं. जिस तरह एंडोस्पर्म में ट्रिप्लॉइड टिश्यू है वहां पर एक गेमीट जो है वो है हैप्लॉइड दूसरा गेमीट है डिप्लॉइड तो ट्रिप्लॉइड टिश्यूज अराइज होते हैं. इसी तरह टेट्राप्लॉइड में फोर सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं. इसमें जो गेमीट्स होते हैं अनरिड्यूस्ड गेमीट्स फ्यूज होते हैं. एक गेमीट भी डिप्लॉइड होता है दूसरा गेमीट भी डिप्लॉइड होता है और इंडिविजुअल जो है टेट्राप्लॉइड बन जाता है. और बॉडी सेल्स या सोमेटिक सेल्स में भी टेट्राप्लॉइड कंडीशन अराइज हो सकती है बाय मीन्स ऑफ डबलिंग ऑफ क्रोमोसोम नंबर. देन वी टॉक्ड अबाउट द दिस टर्म पॉलीप्लॉइड इट वाज गिवन बाय स्ट्रासबर्गर. थैंक्स.